Hey guys, what's up? We're live. All right, I'm gonna wait for more people to join in, but super excited to be live and let's wait for people to come in. Main time pe hu, 3 baje ka time tha, so I've started at 3. Hey, hello, huge shout out. And firstly, I want to thank everyone. Itna sara pyar mil raha hai to is kadar. Super happy. And I don't think abhi hume wait karna chahiye. We should take Darshan on the live. I'm gonna try this. ओके मुझे अभी नहीं दिख रहा है दर्शन की रिक्वेस्ट. ओके गाइज, आई एम सुपर थ्रिल्ड टू बी हियर टुडे. वी आर गोना बी आंसरिंग ऑल योर क्वेश्चंस अबाउट इस कदर. यू कैन आस्क अस व्हाट एवर यू वांट. बहुत सारे दर्शनर्स दिख रहे हैं, टीकियंस दिख रहे हैं. मैं वापस ढूंढती हूँ. See you all. Okay. All right, guys. We've already got a lot of questions from y'all. And is kadar kaisa lag raha hai? How are you guys liking the song, the video? Of course, jitna kuch sunne ko mila hai, I've been extremely happy with the kind of response we've got, and here we are today live on JioSaavn's handle, Instagram handle, and I'm still waiting for Darshan. You all know he's always late. Sets pe bhi actually maine bahut wait kiya hai. Really, being a girl, I think I've gotten ready before him because he takes a lot of time to get ready and to look like the way he looks. Abhi wo aake, he's going to give us his explanation, his side of the story. Aur bahut sari baatein we're going to talk about is kadar, all our experiences, jo kuch bhi aapne humse pucha hai. I'm again and again going and seeing if he can, you know, if I can get him. I don't see him still. Okay, Darshan, I think you should come so that we can talk together about Is Kadar. Actually, you can also talk a few things about Tere Naal and then come to Is Kadar, because that's where our first collab happened with Tere Naal, and now it's about Is Kadar. All right, so many people have already come in. I can see a lot of hearts. I can see a lot of love coming in, guys. You guys have to, of course, video aap log dekh rahe hai, jaake song stream bhi kariye on Saavn. Go and stream the song. I think when I see all the streams happening apne gaano par, I think that's what makes me the happiest, because that's when you know that the song is actually connecting with all of y'all. So yes, go and stream the song too on JioSaavn app. All right, मेरे तो यहाँ पे बहुत सारे questions आए हुए हैं, but पता नहीं क्यों दर्शन superbly late है. So I think I'll take in at least one question before he comes. And this question is by Shreya Karn. I'm sure you're here and watching me. She's asking me if we're doing a reprise version of the song. Well, अभी तो उसका original song आया है और उसका reprise version भी आने वाला है बहुत जल्दी. In fact, आज एक he's here. आज एक unplugged हमने version डाला है, so you can go and check that out. I've added Darshan. Now let's see if he's gotten the request. आ गया मैं. Hi. Finally.
I've been waiting for you. Everyone's been waiting for you. I was trying only. I was here only. He was getting ready. नहीं नहीं मैं आई वॉज ट्राइंग टू सेंड आई वॉज ट्राइंग टू सेंड यू द रिक्वेस्ट बट उसमें लिखा रहा था तुलसी इज नॉट एक्सेप्टिंग योर रिक्वेस्ट. मैंने बोला मैं चार बार जाके चेक कर चुकी हूँ. ओके आई थिंक वी शुड टॉक टू देम बिकॉज ऑल द टाइम दर्शन इज जस्ट ट्रबलिंग मी. सो अच्छा मुझे लगा ऑल द टाइम दर्शन इज ऑल अबाउट हिम ओन सेल्फ. या दैट तो ही इज सेल्फ ऑब्सेस्ड तो यू आर दैट तो एवरीबॉडी नोज बाय नाउ. Hello everybody, all my cutie pies, how are you? Cutie lots pies. And lots of love, jitne bhi logon ne join kiya hai, sabko bahut sara pyar. Yes. Main kaafi time se try kar rahi thi to get you connected, but yeah. So they have a lot of questions. You want to know the questions, you want to answer the questions. Yeah, about Iskandar, you can talk about Iskandar a little bit, tell them how was your experience. I really had fun. मजाक ना करते हुए अगर सीरियस लिखूंगा तो मुझे बहुत मजा आया. और जितना जितना दिखता है इट्स अ 3-3.5 minute song, but हमने we have shot for 4 days और traveling मिलाकर 5 दिन. और ऐसा भी नहीं है कि मतलब थोड़ा थोड़ा शूट किया. बहुत जल्दी सुबह उठते थे और बहुत मतलब लेट तक यूज टू वर्क. हमेशा लेट आता था शॉट के लिए because he was busy like getting ready my makeup and my hair. I'm so particular about my hair and makeup. ऐसे जैसे अभी उठ के सीधा आ गया हूँ मैं. Oh really? तो यार but मतलब हाँ सुबह उठना was very difficult for me. तुलसी के लिए नहीं था. Because it was not like the normal subha. The subha started at 6 a.m. in the morning every day, and yeah. We were sleeping very very late. But I think one of a kind experience. Our shoots pe usually that's the way. It is. Ha. And thand bhi bahut zyada thi. Wo bhi kisi ko nahi lag rahi thi. Mere ko bahut lag rahi thi. Ha, mujhe zyada thand nahi lagti. Because you have to control your mind. Day one, it's not cold. डे वन मेरे को बहुत ठंडी लग रही थी तो तुलसी ने मेरे को बोला कि अरे तुमको ज्यादा लग रही है. इट इज ऑल इन द माइंड. मैं कहा अच्छा. नेक्स्ट डे वो भी ठंड थी और उनके लिए ज्यादा डिफिकल्ट था क्योंकि वो जस्ट वेयरिंग वन सलवार वैसे कभी मेरे तो जैकेट और वो ऊपर सब था तो भी मुझे लग रही थी. मजा आया. आई रियली हैड फन. मॉल रोड पे शूट किया हम लोगों ने बहुत रात को लेट तक. वो थिएटर जो एम्फी थिएटर था वहां पर शूट किया. ऑल्सो जाकू टेम्पल में शूट किया जहाँ पर तुलसी बहुत ज्यादा बंदर से डरी हुई थी. मैंने कहा कि प्लीज यार इतना कौन डरता है यार इतना कैसे किसी को बंदर से डर लगता है. एक सेकेंड सबको पता है कौन डरा था और किससे डरा था. देयर वाज अ चिपकली प्रैंक ऑन दर्शन एंड ये किसी ने एक्चुअली क्वेश्चन पूछा है. I'm just coming to the questions. Kiska idea tha of the chipkali prank? Of course, mera idea tha. गलती हो गई. मेरे को फ्लाइट में हमने बहुत बातें और मैं जज्बात में आ गया. मेरे से बहुत बड़ा वो किया कि अच्छा अच्छा तुम you don't get scared of anything. No, I have phobia of lizard. मुझे बहुत ज्यादा डर लगता है. बोले अच्छा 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 ठीक है. मुझे लगा एक नॉर्मल दो दोस्त बात कर रहे हैं. मेरे को नहीं पता था इसके. But then I also heard from someone from my team that you're extremely scared of lizards. Yeah, yeah, so then the bell rang in my head and I was like, okay, then we should do something about it. इसलिए मैंने मेरी पोस्ट पे लिखा था dangerous Tulsi. Dangerous. Dangerous. You really think I'm dangerous? if you start thinking, then you are. Jasubhai, hello. Yes, ये किसने पूछा था क्वेश्चन? मैं वही नाम. इतने सारे क्वेश्चंस हैं. ओके, वन क्रेजी इंसिडेंट दैट हैपेंड ड्यूरिंग द शूट. हिमांशी डीजेड ने पूछा. आप ही बताओ. मैं तो सारे ही में सब तो क्रेजी हुआ है शूट के. एक व्हेन वी हैड टू क्लाइम द माउंटेन वो मुझे लगता है क्रेजीएस्ट था. I think that वो लग बहुत इजी रहा था.
कुछ रास्ता नहीं था, दे वर जस्ट लाइक यू हैव टू गो लाइक दिस ऑन द माउंटेन, सो आई थिंक दैट वाज अगेन आई थिंक इट वाज मोर डिफिकल्ट फॉर यू बिकॉज़ यू वर नॉट वेयरिंग प्रॉपर शूज, कुछ अलग वो था ना, आई वाज वेयरिंग द जुत्तीज एंड दर्शन को वो बोला कैसे करूं, आई मीन आई डिडंट इवन हैव लाइक प्रॉपर ग्रिप ऑन माय शूज, ओ बट हाँ वो आई थिंक वी हेल्प ईच अदर एंड देन हम पहुंच गए ऊपर, यार बहुत, बिकॉज़ और डिटरमाइंड कि ये करना ही करना है हमें. मैं तो नीचे नहीं देख रहा था मैं कहा नीचे नहीं देखना और काफी ऊपर था दोस्तों, आई थिंक दैट वाज वन ऑफ द क्रेजी। और बहुत सारी चीजें देखने जाए ना तो इवन द रनिंग इन द जंगल वाज एन एक्सपीरियंस, बहुत मजेदार एक्सपीरियंस था। Going down in the jungle was also equally tough, and then running that entire running sequence, जो वीडियो में आप लोग देख रहे हैं, I think हाँ that's हाँ सो आई really थिंक लास्ट 2 डेज में थोड़ा एडवेंचरस थे, फर्स्ट 2 डेज आई थिंक मॉल रोड में थे हम, हाँ थोड़े इजी इजी थे तो But first हाँ day also we worked a lot. बहुत ज्यादा मुझे लगा थोड़ा थोड़ा होगा, हाँ, first day बहुत ज्यादा। was lot work. But it और was good fun. मैं आई यूज टू आस्क खेरा पाजी को पूछा, मेरे को खेरा पाजी कल तो आराम से होगा ना, बोले नहीं पाजी सुबह वही 7 बजे, I 7 बजे अभी 2 बजे think Hera Paji has done such an amazing video for this song. यार उनकी वो टीम हमेशा वेरी उनके सब सो गुड. हार्ड वर्किंग टीम, वेरी हार्ड वर्किंग टीम। यस यस ओके, और कोई नेक्स्ट क्वेश्चंस हैं? क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ ये वाज द बहुत सारे लोग कमेंट्स में बच्चा बच्चा लिख रहे हैं, वो प्लीज ये सब ना बोले वरना जियो सावन आपको ब्लॉक कर देगा। जियो सावन ने कहा है कि दर्शन को सिर्फ हॉट बुलाया जाए या हैंडसम, क्यूट और बच्चा नॉट अलाउड। ओके सॉरी, व्हाट वाज द क्वेश्चन? everyone on set was also calling you cute terrorist, no, how can terrorists look cute? प्लीज नो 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 नहीं था वो सुनाई दे रहा था मेरे को सेट पे कहीं से. कहीं से ओके, हाउ वाज द एक्सपीरियंस ऑफ वर्किंग विद सचेत परंपरा? दिस क्वेश्चन इज आस्ड बाय रिति डी जेड एंड आपका तो इट्स अ सेकंड शो, माय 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 इज सेकेंड सॉन्ग विद सचेत परंपरा आफ्टर तन्हाई, एंड दे आर जस्ट फैबुलस. फर्स्टली दे आर माई फ्रेंड्स, दे माई वेरी वेरी गुड फ्रेंड्स, एंड दे आर सुपर्बली टैलेंटेड, एंड बोथ ऑफ देम एग्जैक्टली नो वॉट दे आर डूइंग. सो या मेरा एक्सपीरियंस उनके साथ हमेशा बहुत अच्छा रहा. इनफैक्ट सईद कादरी जी ऑल्सो, आई वर्क विथ हिम ऑन तन्हाई, और उसके बाद इस कदर में उन्होंने लिरिक्स दिए एंड इट्स सचेत परंपराज म्यूजिक. How was your experience मैं with आई हैव Sachin? नॉट मेट देम पर्सनली, फोन पर बात हुई मेरी सचित से ज्यादा, बट मुझे लगता है बहुत ही द सॉन्ग इटसेल्फ विल स्पीक के कितना जबरदस्त कंपोज किया गया है दोनों ने, बहुत अच्छा है। ऑल्सो व्हाट आई थिंक इज दे बोथ आर वेरी गुड सिंगर्स एज वेल, तो बहुत बहुत इजी हो जाता है फॉर अदर सिंगर टू, जैसे मैंने व्हाटएवर आई हैव संग आई हैव जस्ट ट्राइड व्हाट ही वांटेड, और उन्होंने खुद इतना अच्छा गाया था तो मेरे लिए बहुत जबरदस्त रेफरेंस था, अच्छा मुझे आई हैव टू रीच दिस लेवल। सो आई थिंक अपार्ट फ्रॉम बींग वेरी गुड कंपोजर दे आर वेरी गुड सिंगर्स एज वेल, तो बहुत बहुत जबरदस्त जोड़ी है, और अब तो इनकी शादी भी हो गई है तो आई एम होपिंग फॉर मोर सुपर हिट सॉन्ग्स फ्रॉम देम, एंड या इट वॉज आउटस्टैंडिंग वर्किंग विद, परंपरा, ह्यूज शाउट आउट टू यू गाइस. इनके यस बैक टू बोथ बैक ऑफ सारे आर क्लिकिंग सो वेल. ऑलराइट, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज बाय श्रेया कर्ण, जो मैं आंसर कर रही थी. आर यू प्लानिंग टू डू अ रिप्राइज वर्जन? शी वांट्स टू नो फ्रॉम मी. एक्चुअली आज ही हमने एक अनप्लग्ड वर्जन डाला है सॉन्ग का, जैम एंड वाला था, पर अगर गाना अगर आप लोग हिट कर देंगे, सुपर हिट कर देंगे तो ऑफ कोर्स विल डू वर्जन, पर उसके लिए पहले आपको बहुत बार इसको देखना पड़ेगा, यस सुपर हिट बनाना पड़ेगा, आपको रील बनानी पड़ेगी तब जाके यस बहुत हिट होगा, उसके बहुत बाद सारी. आई थिंक यू ऑल शुड गो एंड हियर वॉच द सॉन्ग एंड मेक योर रील्स ऑन द सॉन्ग, एंड देन वील थिंक ऑफ डू अ रिप्राइज सून. राबिया ने लिखा है हॉटी रावल, थैंक यू राबिया फॉर योर कॉम्प्लीमेंट्स, आई हैप्पीली टेक इट। मैं एक्चुअली वहां के कमेंट्स नहीं देख रही, नहीं मैं वो बीसीसी देख रहा हूँ ओके, बिकॉज मुझे यहाँ कुछ ना। हाँ नहीं, क्वेश्चंस सावन ने, सो आई एम जस्ट टेकिंग दोज. एक क्वेश्चन है, हाउ वाज द एक्सपीरियंस शूटिंग इन शिमला? राशि वांट्स टू नो. मैं तो शिमला, मुझे इतना मजा आया कि मैं 2 दिन एक्स्ट्रा रुका भी हूँ, हाँ, यू वर देयर फॉर क्वाइट सम टाइम ना आफ्टर द शूट.
दुष्यंत को ड्रेस लेना था किसी के लिए तो हम लोग रुके थे, हमको तो बहुत मजा आया। आई थिंक इट्स अ ब्यूटिफुल प्लेस शिमला, और शूट पे तो बहुत मजा आया. मैं तो 4 दिन ही थी उधर, बट बहुत वेरिड लोकेशंस है वहां. आई थिंक इज गुड. और विद खेरापाजी आई थिंक मैंने अलग तरह का शिमला, आई हैव बीन टू शिमला पहले, बट इस बार मैंने अलग तरह का शिमला देखा है। सो राइट, या ऑल्सो दैट्स खैरापाजी डिस्कवरी ऑफ डिफरेंट माउंटेन्स, डिफरेंट फॉरेस्ट्स, टेम्पल्स. तो हमने आई वेंट टू शिमला, तो शिमला ना जाकू टेम्पल जो बोलो अनजान शिमला ना, आप लोग खावा गया था क्या? तो शिमला, शिमला टाइम्स है ना, शिमला टाइम्स कैफे गया था, शिमला टाइम्स कैफे शायद यही नाम है। बट और मैं तो आप लोग तो जल्दी निकल गए थे, हम तो चिल किया वहां पर, अच्छे रोड वहां पर मॉल रोड पे घूमे, आई वेंट कुफरी Oh, you शॉपिंग, all free also. Wow. कुफरी पे हमने मतलब फुल घोड़े पे चढ़ाई वढ़ाई किए वहां पर। Amazing. So actually, Darshan explored Shimla पूरी तरह. दर्शन हम डिड यस, शुरू से आ गए थे, but I think Darshan is team. और तुलसी तो घूम भी कैसे पाती, बहुत सारे बाउंसर्स थे तुलसी के आसपास, तो वो डिफिकल्ट होता। See, you know, you all know by now, he always puts me in a spot. मैं कुछ बोल नहीं पाती हूँ, वो कुछ भी बोल देता है मुझे, like anything. Always making fun of me. Bouncers, I think I'm the last person to step out with bouncers. या दैट्स ट्रू, मुझे मजा आता है आपको परेशान अभी करने वो में। आंसर दो that you usually give. Why don't you go out with हाँ, bouncers? नहीं मैं नहीं कर रहा, दूसरा क्वेश्चन पढ़ते Why? Rahul has no bouncers around him. आई डोंट लाइक बाउंसर्स। Why? मैंने बोला ना, वो बताया कि लड़कियां फैन है उनको लगभग जाएगा, अपने को अच्छा नहीं लगता और कंफर्टेबल नहीं रहे, एडजस्ट नहीं। मैं For all the girls who are watching this live, Darshan Rahul will never have bouncers because of you. All. This is so nice. How sweet. How caring. Very caring. He's a nice guy. Darshan is a nice guy. On थैंक record, यू I'm giving you a compliment today. थैंक यू, आई एम टेकिंग इट हैप्पीली। खाली क्यूट नहीं बोलना है, बाकी सारे कॉम्प्लीमेंट्स मैं ले लूंगा आपसे। right. मेरे लिए क्वेश्चन है सादिया से, व्हाट एम यस, आई हेड ऑफ? सादिया तुलसी जीरो. किस, अकॉर्डिंग टू तुलसी मैं जवाब देना चाहूंगा, वो किसी चीज से नहीं डरती, वो सिर्फ ऊपर वाले से डरती है बिल्कुल ना। सही. मुझे एक ये किसी की दुष्यंत मुझे ढूंढ के नहीं दे रहा, वो एक जिफ बनानी है किसी मुझे। दर्शन, आई वाजंट स्केयर्ड ऑफ द मंकीज. डोंट डोंट मेक इट अप, क्योंकि हमने इसपे लिजर्ड का प्रैंक किया, सो ही वांट्स टू मेक इट अप कि तुलसी वाज स्केयर्ड ऑफ द मंकीज. मेरा पूरा वो हुआ है विद द मंकीज इन द ट्विटर पर लोगों ने अपने अपने शहर के बंदरों के फोटो भेजे हैं मुझे कि ये भेजो, कुछ गिरा ऊपर से, कि ये तुलसी को भेजो। चिपकली. नहीं, कुछ और था, कपड़ा पड़ा किसी का गिरा है। Throughout the shoot, I think Darshan has been very friendly with the Chipkali, and that's been the highlight of the shoot. And अभी सबको पता है, everybody knows. वेट करो देखो अभी। और next question ले लेती हूँ. Your one favorite habit of Tulsi, Sadia, Sadia KHTER.DZ wants to know. एक पर्टिकुलर हैबिट मेरी बट कौन सी हैबिट, एंड देन इवन आई हैव टू गिव. आई थिंक देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट आई लाइक अबाउट तुलसी, जैसे वो बहुत शी इज हाँ टाइम के बहुत नहीं, जेन्युइनली दैट आई रियली लाइक इज आप हमेशा टाइम पर होते हैं, एंड शी इज वेरी पर्टिकुलर अबाउट थिंग्स। उनका इन्वॉल्वमेंट अपने काम में बहुत ज्यादा रहता है, चाहे ऑडियो हो वीडियो हो, शी इज ऑलवेज रेडी एंड वेरी इन्वॉल्व। तो ये सारी चीजें, एक चीज तो किसी की पर्टिकुलर पकड़ना डिफिकल्ट है, बट दिस आर द वेरी गुड क्वालिटीज दैट आई वुड वॉन्ट इन माई सेल्फ, दैट आई लर्न फ्रॉम हर। अच्छा, अब मुझे भी थोड़ी तारीफ करनी है, बिकॉज़ आई हैव टू गिव योर फेवरेट हैबिट ऑफ माइन. आई थिंक यू आर वेरी वेरी दर्शन इज वेरी डेडिकेटेड टू हिज वर्क आल्सो, एंड आई थॉट कि हम में बहुत सारी सिमिलैरिटीज हैं, ऐसा मुझे लगा इन टर्म्स ऑफ इवन ऑन शूट व्हेन आई वाज सीइंग हिम परफॉर्म हिज शॉट्स. ही इज वेरी वेरी स्पॉन्टेनियस एंड ही एग्जैक्टली नोज
क्या करना है. एंड देयर वर टाइम्स व्हेन ही वाज हेल्पिंग मी मेरे शॉट्स में, बिकॉज कुछ कुछ डेज पे मैं थोड़ी सी लॉस्ट थी बिकॉज ऑफ टू मच हैपनिंग. ऑफ कोर्स ठंड थी एंड दैट आउटफिट एंड स्टफ, बट ही वाज रियली रियली हेल्पफुल ड्यूरिंग द शूट. सो या लॉट ऑफ थिंग्स अबाउट दर्शन, ही इज अ गुड गाय. गुड, थैंक यू सो मच. अच्छा लगता है आप ऐसे तारीफ कर रहा हो ना, तो सुनने में मजा आता है. ज्यादा मैं तारीफ एक्चुअली करती नहीं हूँ इसकी, क्योंकि ही हाँ, रियली आई एम वेरी शॉक कि आज हो रही है इतने टाइम के बाद. आज हो रही है, आज हो रही है. हाँ, आज हो रही है हांजी कावल, आई आज. थॉट आई विल अच्छा, बी इसलिए तारीफ हो रही है आज. विद ऑल द दर्शनर्स एंड टीकियंस अराउंड. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्विकली. व्हाट आर योर फेवरेट लिरिक्स फ्रॉम इस कदर? जील जील सेठ डी जेड वांट्स टू नो. वो आपका क्या है? मेरा तो पूरा गाना ही फेवरेट है ऑनेस्टली, बट टू आस्क मी वन लाइन, आई थिंक चेहरे को तेरे देखा करें अरे यार, हेलो, तुझे इन बहुत बाहों. अच्छा लगता है. इवन दिस और हद से ज्यादा, हद से पार हो गई, तो दिस तो यार ये बहुत अच्छी लगती है. बड़ा बहुत वेरी वेरी लाइन्स बाय कादरी जी एंड मैं तो ये मेरे भी ये है, चेहरे को तेरे देखा करे और हद से ज्यादा, हद से पार हो गया. नाइस. ऑलराइट. कोई कह रहा है हम लोग बात करो, आप सबके ही क्वेश्चंस का. तुलसी इज आस्किंग ऑल द क्वेश्चंस जो आप लोगों ने. ऑल द क्वेश्चंस दैट वर सेंट अंडर द पोस्ट, मैं वही क्वेश्चंस यहाँ पे आए हुए हैं, मैं वही रीड करके ले रही हूँ. आई एम सॉरी बाकी सारे वहाँ के नहीं क्वेश्चंस ले ले नहीं, मैं पा थोड़े रही हूँ. थोड़े देख रहा हूँ, पर मुझे ज्यादातर हार्ट्स और वो दिखा. जैसे अभी किसी ने लिखा, ओए दर्शु. दर्शन इज वेरी यूज टू डूइंग लाइव सेशंस और हाँ ये सभी कमेंट्स आपको आते रहते हैं, सो आपको एग्जैक्टली पता है. मैं बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं हूँ बट मैं बहुत एक्टिव हो गई हूँ पहले से. सो या और क्वेश्चन. हाँ यू सिंग. नो, आई वाज सेइंग और एक्टिव हो जाओ आप. हाँ और एक्टिव हो जाऊंगी अब तो बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाऊंगी. ओके, स्मॉल टाउन गर्ल और हाई एंड फैशनिस्टा डीवा, व्हाट रोल यू लाइक मोर? तुलसी कुमार वर्ल्ड वांट्स टू नो. यॉल आर कंपेयरिंग टू रोल्स दैट ऑफ कोर्स इन तन्हाई आई प्लेड दिस रॉक स्टार एंड दिस सॉन्ग इट्स लाइक दिस इंडियन गर्ल. आई थिंक बोथ, आई लव बोथ प्लेइंग बोथ द कैरेक्टर्स बिकॉज इन बोथ द सॉन्ग्स आई थिंक द सोल ऑफ द सॉन्ग सेज दैट यू नो आई एम अ सिंपल गर्ल एट हार्ट. And I love playing different kinds of characters. So yeah, both. You want to अपना answer this? तो अपने को तो हाँ, वही कैरेक्टर जो है, मैं ज्यादा आई लाइक टू अंडरस्टैंड द कैरेक्टर. मेरे तो बहुत सारे Darshan फेस. is more in vibe. I have a feeling. I don't know. हाँ, आई वुड लाइक टू गो वंस, आई नो द कैरेक्टर. जैसे इसमें मेरा वो कैरेक्टर ये था कि वो बैड बॉय के ग्रुप का है एक, ये गुड बॉय. सो वंस आई नो द स्टोरी, आई आई वांट टू बी इन द कैरेक्टर. तो या मेरे लिए वो ज्यादा, मैं कभी ये नहीं सोचता हूँ कि क्या कपड़े पहनने हैं कभी भी, बट कैरेक्टर क्या है उसको सही फिट होने चाहिए, व्हाटएवर व्हाट आई एम वेयरिंग. अगर जैसे इसमें अगर मैं बहुत फुल स्टाइलिश और फुल स्नीकर्स पहनता तो वो अच्छा नहीं लगता. सो आई थिंक Correct. कैरेक्टर You इम्पोर्टेंट. classify your character, whatever you're playing. यस, All right. Other than khichdi, what is your favorite food? And the handle is very interesting. Darshan ki GF wants to know. दर्शन की जीएफ वांट्स टू नो. अगर Yeah. Other than khichdi, what is your favorite food? जो भी आप बना के खिला लो ये वो फेवरेट होगा अपने लिए. हैंडल ऐसा है ना, तो फिर यही कहना पड़ेगा ना मुझे. व्हाटएवर मेरा यू इज गोइंग She's टू, gonna record this now. एक बार और बोल. मैं कहा जो भी आप बनाएंगे वो मेरे लिए फेवरेट होगा. Superb. And what if उसको cooking ही ना आती हो? ऑर्डर कर लेंगे वापस मुंबई में, जोमेटो चालू हो चुका है स्विगी भी, तो वो Okay. डिसाइड करना पड़ेगा कहाँ से मंगवाना है, बट ऑर्डर कर लेंगे या फिर Help मैं. you कीजिए. In case आपको cooking नहीं भी आती है, so you're safe. डोंट वरी, Zomato. सॉर्टेड. और ओके, नाउ द द आई टेक द लास्ट क्वेश्चन.
I mean, questions तो और भी हैं, but I think I've taken pretty much. Okay. One. Okay, I'll take two more. One. Anshika Pawar wants to know from me whether I am a romantic person in real life, like all your songs. Yeah, I think I am. I think that's why it reflects also in the songs. So yeah. मैं fun का कह सकता हूँ. बोल तुलसी is very similar to me. मैं कह सकता हूँ, मैं fun का कह सकता हूँ ज़्यादा. I know because she likes to have fun. She's always on the set. So हाँ. I'm always laughing at myself also. Even if you're cracking a joke on me, I laugh. I know. हाँ. वो अच्छा है, पर आप दिल पे नहीं लेते. बाकी अभी तक मैंने जितना आपके साथ मैंने जितने जोक्स और ये सब किया, कोई ना कोई तो बुरा मान जाता 800-900 बार. आप नहीं माने तो which is good. So you see, he's saying on record he's been very mean to me throughout the show. But I've been a sport. I've been nice. You have been a sport. मैं कह रहा हूँ ना, अभी बहुत बुरा मान गया होता कोई, 800-900 बार बुरा लगा होता. I want to know this from you. You trouble everyone on shoot? नहीं, जो मेरे जैसा होता है उसको मैं परेशान करता हूँ. अच्छा, मैं I'm like you, that you trouble me. नहीं, जिसको मैं और जिसको मैं दोस्त मानता हूँ, किसी रैंडम को तो जाके नहीं परेशान कर सकते ना. बट इफ आई फील दैट हाँ, अब इनसे no, if you're working with someone, you have this habit of troubling everyone. नहीं नहीं नहीं, only my friends. So if I'm troubling you, then you are एक तो दोस्त करीबी दोस्तों को मैं बहुत परेशान करता हूँ, और एक दूसरे जो लोग हैं वो मेरे फैंस को मैं बहुत परेशान. I saw that it was not only me, actually Darshan was troubling everyone from his own team also. हाँ. So जो उसका उसको हेल्प कर रहे थे उसके लिए थे वहाँ पे, he was troubling them. उनको नहीं पता तो उनको अच्छा नहीं लगेगा, उनको लगेगा आज कुछ गड़बड़ है, आज परेशान क्यों नहीं किया. वैसा वाला है तो वो वहां पर उल्टा है कि परेशान करना कंपलसरी, अगर नहीं किया तो बोले कुछ गड़बड़ है. नहीं नहीं कुछ तो गड़बड़ है ही, तो परेशान नहीं कर रहा. और okay, दूसरे फैंस को फुल ऑन में पर व्हाई आर यू इग्नोरिंग 1608. आई एम नॉट इग्नोरिंग यू, आपका मैंने ब्लू हार्ट देख लिया है. क्या बात है, सुपर्ब. सो लास्ट क्वेश्चन, वी वर एक्सपेक्टिंग अ सैड एंडिंग बिकॉज वी गॉट यूज्ड टू इट. So why a happy ending this time? Fatima DZ18 wants to know. बहुत सैड हो चुका लाइफ में ऑलरेडी. 2020 इज टू सैड एक्चुअली. या आई थिंक अभी थोड़ा हैप्पी. और सी मेरे लिए तो आई थिंक तुलसी, आई हैव डन लॉट ऑफ म्यूजिक वीडियोस व्हिच हैव वेरी सैड एंडिंग्स, तो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा कि इसमें सैड नहीं है कुछ. Also, if you hear the song, it's a very happy, romantic song. So, किसी चीज़ को fit करना, I think नहीं. But actually, let me tell this to everyone. I don't know if you know this. जो I think एक concept brief जो आया था अरविंदर खेरा जी से, उसमें there was a sad ending, जो first act. And then it was changed because obviously times are such. Everybody wants to see some happy stuff happening. Happy. So I think it change hua phir, and I'm sure you all the end. I got a lot of messages saying that ending logo ko bahut achhi lagi because it was different. Ye sirf wohi log bol rahe hain jinhone prediction kiya tha ki ye mere teaser mein aise lag raha tha logo ko. Haan, mujhe bahut maza aaya ki unhone socha tha ki marenge aur koi nahi mara. Absolutely. So, yeah, but बहुत मजा आया. Once again, thanks to you, Tulsi, and the entire team. Thank you to you. And I think the entire team worked very hard on Iskadar. Mm-hmm. And yeah, I was also telling them that it's our second song after Tere Naal together. Yeah. And too many more. Too many more. And to you guys, thank you. Thank you for all the love. Keep watching Iskadar. जियो सावन पर सुनते रहो. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग इन द लाइव एंड थैंक यू टू एवरीवन फॉर गिविंग सो मच लव एंड गो एंड स्ट्रीम द सॉन्ग ऑन जियो सावन. चलो बाय, लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ लव टू एवरीबॉडी. चलो सी यू. अरे वाह, आई हैव लर्नड इट फ्रॉम हिम.